A very good morning to all you student. Once again, we are coming to introduce a new topic of class 11th accountancy. As you know very well, in the last few videos we discussed a very important topic of the class 11th accountancy, that is in preparation of the final account of sole proprietorship with adjustment, as well as we discussed the calculation of the profit from incomplete records. First of all, wish you a very, very happy new year, and I hope in 2021 you will complete your all wishes and God bless you. So now, without creating any delay, let's we start the today's topic, that is a format of profit and loss account and the balance sheet. In the last few videos, we already discussed how sole proprietors prepares its trading account, profit and loss account, and the balance sheet with adjustment and without adjustment. But it is a very important to revise the format of profit and loss account and the balance sheet with the help of the given information. So now, let me start the today's video. First of all, we discussed the format of profit and loss account, and thereafter we will discuss the format of balance sheet, and at last we discuss and solve the few important short answer type question based on this chapter. Okay, so let us start the today's video. Profit and loss account. So profit and loss account mein first of all we write down the profit and loss account of जिसका भी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट प्रिपेयर करो, जिस भी ऑर्गेनाइजेशन का, ऑफ मिस्टर श्याम मोहन वॉट एवर, एंड फॉर द ईयर इंड, यू नो वेरी वेल प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट इज प्रिपेयर्ड एट द एंड ऑफ द पर्टिकुलर ईयर. सो द डेट जब हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट प्रिपेयर करते हैं, एंड यू नो वेरी वेल प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट इज नॉमिनल इन नेचर, दैट्स व्हाई इट रिकॉर्ड्स ऑल द एक्सपेंसेस इन द डेबिट साइड एंड all the incomes in the credit side. Okay, so and the format of the particular profit and loss account is particulars amount. Okay, because you know very well it is prepared after the trading account, that's why trading account mein jo bhi gross profit and gross loss aata hai, it will be helps to prepare the profit and loss account. Basically ग्रॉस प्रॉफिट को हम लोग किस साइड रिकॉर्ड करते हैं, क्रेडिट साइड में, यानी कि ट्रेडिंग अकाउंट में ग्रॉस प्रॉफिट होता है, सो इट विल बी पोस्टेड टू द और ट्रांसफर टू द क्रेडिट साइड ऑफ द प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, एंड इफ देयर इज एन ग्रॉस लॉस इन द ट्रेडिंग अकाउंट, सो इट विल बी ट्रांसफर टू द डेबिट साइड ऑफ द प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट. सो यू कैन सी दैट ग्रॉस प्रॉफिट अगर आएगा ट्रेडिंग अकाउंट में, सो इट विल बी रिकॉर्डेड इन द क्रेडिट साइड ऑफ द प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, एंड अगर लॉस आता है, ग्रॉस लॉस आता है, तो इट विल बी रिकॉर्डेड इन द डेबिट साइड ऑफ द प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट. एंड इन द डेबिट साइड वी रिकॉर्ड, वी राइट डाउन ऑल द इनडायरेक्ट एक्सपेंस ऑफ द बिजनेस, ऑल द इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस. ओके, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस लाइक एन ऑफिस एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंसेस, ओके, एंड सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंसेस, एंड लाइक अ स्पेसिफिक एक्सपेंसेस, या कह सकते हो नॉन मोनिटरी एक्सपेंसेस लाइक अ डेप्रिशिएशन, जनरल रिजर्व, प्रोविजंस. ओके, एंड इन द क्रेडिट साइड वी रिकॉर्ड ऑल द इनडायरेक्ट इनकम्स. इनडायरेक्ट इनकम्स मीन्स लाइक अ डिस्काउंट रिसीव्ड, कमीशन रिसीव्ड, ओके, एंड rent received. Okay, so a lots of indirect incomes and a lots of indirect expenses will be shown in the credit and debit side of the PL account respectively. Okay, and after that, and after the posting all the indirect expenses and incomes in the profit and loss account, thereafter be balanced, and you know very well दोनों साइड इक्वल आना चाहिए. अगर क्रेडिट साइड, इफ क्रेडिट साइड इज ग्रेटर देन द डेबिट साइड,
So it shows the net profit. Okay. And if the debit side is higher than, if net debit side is greater than the credit side, so it shows the net loss. Okay. And all the net profit and net loss will be transferred to the capital account of sole proprietor. Okay. So I request to all these friends, for the revision point of view, please prepare a profit and loss account in your copy properly, because practice makes a man perfect. अगर आप किसी काम को बार बार करते हैं तो ऐसा नहीं कि वो चीजें अननेसेसरी हो जाती है. समटाइम्स इट विल हेल्प टू द सॉल्व ऑल द प्रैक्टिकल प्रॉब्लम गिवन योर एक्सरसाइज. सो आई रिक्वेस्ट ऑल द स्टूडेंट काइंडली नोट इन योर कॉपी ऑल द थिंग्स वेरी केयरफुली. ओके. एंड दिस इज इन नेट प्रॉफिट एंड नेट लॉस. द कैलकुलेशन ऑफ द नेट प्रॉफिट एंड नेट लॉस विद द हेल्प ऑफ द प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट. अपार्ट फ्रॉम दिस यू नो वेरी वेल, जैसे हम ग्रॉस प्रॉफिट एंड ग्रॉस लॉस अकाउंट से भी हम लोग कैलकुलेट करते थे, उसी तरह से ग्रॉस प्रॉफिट एंड नेट लॉस वी कैलकुलेट दी वेरियस फॉर्मूले. यानी कि नेट ग्रॉस प्रॉफिट एंड ग्रॉस लॉस कैलकुलेट करने के दो तरीके हैं. एक फॉर्मेट बना लो ट्रेडिंग अकाउंट का और आपको पता चल जाएगा ग्रॉस प्रॉफिट एंड ग्रॉस लॉस क्या है. दूसरा क्या है, फॉर्मूला का यूज कर लो, सेल्स माइनस कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड. ओके. उसी तरह से सेम एज अ लाइक इट इज, नेट प्रॉफिट एंड नेट लॉस कैलकुलेट करने के भी दो वे हैं आपके पास. आइदर यू प्रिपेयर द कैलकुलेट द नेट प्रॉफिट एंड नेट लॉस विद द हेल्प ऑफ द प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, आइदर यू विल टेक द हेल्प ऑफ द वेरियस फॉर्मूलास. बट इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड दिस कॉन्सेप्ट. दैट इज इन सिंपली वर्ड वी कैन से दैट कि इट इज टोटली डिपेंड ऑन द क्वेश्चन. क्वेश्चन में इफ क्वेश्चन इज आस्किंग अबाउट टू प्रिपेयर दी ट्रेडिंग अकाउंट और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, तो आपको ट्रेडिंग एंड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाना ही पड़ेगा, उसमें कोई चॉइस नहीं है. लेकिन इफ क्वेश्चन इज आस्किंग अबाउट दी ओनली कैलकुलेट दी नेट प्रॉफिट एंड नेट लॉस ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन, सो यू हैव टू प्रिपेयर इट. आपको प्रिपेयर करना ही पड़ेगा, आपके पास कोई चॉइस नहीं. आपके पास ऑप्शन है कि आप फॉर्मेट बनाकर सॉल्व कर लो या फिर कर लो. सॉरी फॉर द मिस्टेक्स. अगर क्वेश्चन में क्लियरली दिया हुआ है कि आपको फॉर्मेट बनाना है, ट्रेडिंग अकाउंट एंड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाना है, तो बनाकर ही आपको नेट प्रॉफिट नेट लॉस या ग्रॉस प्रॉफिट एंड ग्रॉस लॉस कैलकुलेट करना पड़ेगा. और जब क्वेश्चन में क्लियरली नहीं लिखा है कि ट्रेडिंग अकाउंट बनाओ प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाओ, सो इट इज डिपेंड ऑन यू कि आपके पास ऑप्शन है कि आप अकाउंट बनाकर प्रॉफिट कैलकुलेट करो या विदाउट अकाउंट बनाकर प्रॉफिट सॉल्व करो. सो इन सिंपली वर्ड वी कैन से दैट net profit and net loss is calculated with the help of the various formulas, and the formulas are, agar aap formula dekhoge so you can see that net profit ka formula hota hai gross profit plus indirect income minus indirect expenses. So net profit equals to gross profit plus indirect income minus indirect expense. Okay. And agar isko aur elaborate karna hai, so we can say that sales minus cost of goods sold plus discount received, rent received, commission received minus indirect expense, office and administration expenses, office and administration expenses, selling and distribution expenses, non-monetary expenses. So आप इसको और elaborate कर सकते हो formula को, it is totally depend on your convenient. But basically आपको ये formula याद रखना है. ये formula अगर आपको याद है so you can easily calculate the net profit and net loss. If it is in positive figure, so it will be net profit. If it is negative in figure, so it will be net loss. Okay. So I request to all the students, kindly copy all the things in your copy properly. And now we are moving to the next concept, that is an operating profit. Now
लेट्स वी डिस्कस अबाउट दी व्हाट इज ऑपरेटिंग प्रॉफिट। सो ऑपरेटिंग प्रॉफिट का कभी कभी एग्जाम में थ्योरी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, न्यूमेरिकल भी पूछे जा सकते हैं। एंड ऑपरेटिंग प्रॉफिट कैलकुलेट करने के लिए हमें कोई फॉर्मेट बनाने की जरूरत नहीं होती है, इट इज टोटली बेस्ड ऑन द फॉर्मूला। सो प्लीज नोट डाउन व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ ऑपरेटिंग प्रॉफिट। सो व्हाट इज ऑपरेटिंग प्रॉफिट, काइंडली नोट योर इन कॉपी प्रॉपरली। ऑपरेटिंग प्रॉफिट, इट इज अ प्रॉफिट अर्न थ्रू, इट इज प्रॉफिट अर्न थ्रू, ओके, थ्रू नॉर्मल ऑपरेशन एंड एक्टिविटी, नॉर्मल ऑपरेशन एंड एक्टिविटी ऑफ बिजनेस। इट मीन्स ऑपरेटिंग प्रॉफिट इज एन प्रॉफिट विच आर रिलेटेड टू द ऑपरेटिंग एक्टिविटी ऑफ द बिजनेस। वॉट इज द मेन एक्टिविटी ऑफ द बिजनेस, दैट इज प्रोडक्शन ऑफ द गुड्स एंड सर्विसेस प्रोवाइडेड टू द कस्टमर एंड अर्निंग revenue. Okay, so basically operating profit is an profit which are earned through the normal operation and activities of the business. And the formula by which we calculate the operating profit which are as follows, that is an operating profit nikalne ka formula hota hai. Operating profit equals to net sales minus operating cost. Isko hum aur bhi keh sakte hain, बेसिकली नेट सेल्स माइनस ऑपरेटिंग कॉस्ट या ऑपरेशन कॉस्ट, दैट इज एन नेट सेल्स माइनस कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, ओके, माइनस ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंसेस, माइनस सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंसेस, ओके। So you can see that net sales minus operating cost, and you can, the second formula, that is a net profit minus cost of goods sold minus operating office and administration expenses and selling and distribution expenses, okay। और देखो उसको और भी हम लोग कह सकते हैं, net sales minus cost of goods sold को हम लोग क्या कह सकते हैं, gross profit। So gross profit में जब हम सिर्फ दो types के indirect expense deduct करें, like an ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंसेस एंड सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस को ही माइनस करते हैं तो ही हमारा आ जाता है ऑपरेटिंग प्रॉफिट। यानी और भी किसी भी तरह के अदर एक्सपेंसेस लाइक अ लॉस बाय फायर, ठीक है, लॉस बाय थेफ्ट, ये सारी चीजें इंक्लूड नहीं की जाती है, इंटरेस्ट पेड, इंटरेस्ट एक्सपेंसेस नहीं किए जाते। सो एक तरीका ये है। एक और फॉर्मूला होता है ऑपरेटिंग प्रॉफिट का, दैट इज अ नेट प्रॉफिट। सो व्हेन वी take the help of the net profit, so net profit plus non operating expense minus non operating income, सबसे सिंपल सा फॉर्मूला नेट प्रॉफिट से, कि नेट प्रॉफिट में जब हम एड करते हैं नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस एंड माइनस करते हैं नॉन ऑपरेटिंग इनकम, सो इट विल बी नोन एज द ऑपरेटिंग प्रॉफिट। यानी अगर नेट प्रॉफिट गिवन है on non-operating expense like a loss by fire, अभी मैंने जस्ट आपको बताया loss by fire, loss by theft, अगर ये सब add हो जाए और minus क्या करते हैं non-operating income, means like a disc, like a dividend received, rent received, so it will be known as the operating profit. So you can see that in this video, okay, how we will calculate the operating profit by the various formulas, and we have a lots of options by which we can easily calculate the operating profit. Okay, so please note down in your copy properly all the things. Balance sheet. Okay, so the balance sheet is a statement prepared for showing, balance sheet
is a statement showing the financial position of business. The financial position of businesses summarizing as or its liabilities, assets and capital at given date. Okay, so balance sheet is a statement hota hai, it is not an account, it is a statement. Okay, showing the financial position of business, summarizing its liabilities, assets and capital at the given date. Okay, यानी कि बैलेंस शीट एक स्टेटमेंट है जो बिजनेस के फाइनेंशियल पोजीशन को शो करता है और बिजनेस के जो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है लाइक एंड लाइबिलिटीज एसेट्स एंड कैपिटल को समराइज करता है या एक पर्टिकुलर डेट पर उनके क्या बैलेंसेज हैं, कितनी की लाइबिलिटीज हैं, किससे कितना लेना है, किसको कितना देना है, कितनी कैपिटल है, हमारी एसेट्स क्या है, वेदर इट इज इंटेंजिबल और इनटेंजिबल. ओके, सो व्हाट इज द फॉर्मेट ऑफ द बैलेंस शीट. और वैसे भी हम लोगों ने पहले पढ़ा है कि बैलेंस शीट इज प्रिपेयर्ड ऑन द बेसिस ऑफ टू मेथड, दैट इज इन मार्शमेलिंग एंड द ग्रुपिंग ऑफ द एसेट्स एंड लायबिलिटीज. सो दे आर बेसिकली टू ऑर्डर बाय विच वी प्रिपेयर द बैलेंस शीट, दैट इज इन द ऑर्डर ऑफ लिक्विडिटी एंड इन द ऑर्डर ऑफ परमानेंस. ओके, सो द आइडियल फॉर्म ऑफ द प्रिपरेशन ऑफ द बैलेंस शीट इज, यू नो वेरी वेल, फर्स्टली वी राइट डाउन द नेम ऑफ द बैलेंस शीट, टाइटल ऑफ द बैलेंस शीट ऑफ जिस भी कंपनी का बैलेंस शीट बना रहे हैं. Next one is the as at the date when we prepared the balance sheet, at which we prepared the balance sheet. And you know very well, it is an statement. So that's why it does not include the, it does not consist the debit side and credit side. It termed as the liability side and asset side, right hand side and left hand side. Yaad rakhiyega, kabhi kabhi humse ye mistake hoti hai ki we said that the balance sheet ka debit side, we said that बैलेंस शीट का क्रेडिट साइड, इट इज अ टोटली रॉन्ग, बिकॉज बैलेंस शीट इज नॉट एन अकाउंट, इट इज एन स्टेटमेंट. दैट्स व्हाई द लेफ्ट हैंड साइड ऑफ द बैलेंस शीट विल बी नोन एज द लायबिलिटी साइड, लेफ्ट हैंड साइड, नॉट एज एन नॉट, इट विल बी रिगार्डेड एज द डेबिट साइड. सो लायबिलिटीज रुपीज, एसेट्स रुपीज. ओके, और हम यहां चाहें तो कैपिटल वर्ड भी यूज कर सकते हैं, बट fact is liabilities, because as per the separate entity concept, the capital of the owner will be treated as in the liability of the business. That's why capital will be shown in the liability side of the business. Okay, so yaad rakhiyega ki hum heading mein liabilities amount, assets amount ko use karte hain, theek hai. And firstly we write down the capital of the business. And you know very well, in the value of the capital, firstly we add the net profit or deduct the net loss, जो कि हम PL account profit and loss account से calculate करते हैं. If there is a drawing, so it will be deducted from the capital, and if there is an additional, so it will be added in the capital. Okay, and after the additional capital, IOC, interest on capital, so usko add karenge, interest on drawing hai to usko minus karenge. So there are various adjustments which are included in the capital. Now the current liability, non-current liability, that's in loan, bank overdraft means negative balance in bank account, loan, creditors and lots of current assets like a bills payable. Okay, loan, bank overdraft, creditors and other current liability. Okay, and thereafter
हम लोग क्या करेंगे, ऐड करेंगे. सो इट विल बी टोटल ऑफ द लायबिलिटी साइड. ओके, एंड आई होप कि अब दिख रहा होगा आपको क्लियरली. नाउ व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द एसेट साइड, सो इन द एसेट साइड फर्स्टली वी राइट डाउन द कैश बैंक बैलेंस, कैश इन हैंड, कैश एट बैंक. ओके, एंड बिल्स रिसीवेबल, प्रीपेड एक्सपेंस, ओके, एंड अदर करेंट लाइबिलिटी लाइक अ स्टॉक, एंड विच टाइप्स ऑफ द स्टॉक, दैट इज इन क्लोजिंग स्टॉक, एंड फिक्स एसेट्स. फिक्स एसेट लाइक अ लैंड, बिल्डिंग, पेटेंट, कॉपी राइट, वेदर इज अ टेंजिबल और इनटेंजिबल. सो फिक्स एसेट्स, चाहे वो टेंजिबल हो चाहे वो इनटेंजिबल. ओके, एंड आफ्टर दैट वी प्रिपेयर वी टोटल द एसेट साइड ऑफ द एज वेल एज द इन्वेस्टमेंट ऑल्सो शोड इन द एसेट साइड ऑफ द बैलेंस शीट. ओके, सो दिस इज द फॉर्मेट ऑफ द बैलेंस शीट एज यू कैन सी दैट ऑन योर स्क्रीन. That is in capital, net profit and net loss. Net profit is the add, net loss is the minus. Drawing minus additional capital plus loan. को क्या करेंगे? Liability side में show करेंगे. If loan taken from the something company, which are asked in the examination as an objective type question. Okay. And such types of the question consist of 1 marks, 1 to 2 marks. That is in question number 1 is, on 12 July 2009, A draws a bill on B for Rs. 50,000 for 1 month. And 15 August is a public holiday, as you know very well. हमारे Indian holiday में अगर देखें, तो we take the 3 major holidays which takes in as a public holiday, that is in 26 January, 15th August and 2nd October. So what will be the maturity date of the bill? So according to the question, what is the question number one is, the bill drawn by A on B. Yani A ne bill ko draw kiya. So bill kab due kiya gaya hai? That is in A ne draws kiya a bill on B, okay, for rupees 50,000 for one month. एक महीने का बिल ड्रॉ किया गया, and at which date? That is 12 July 2009. Okay, so what is the मैच्योरिटी डेट ऑफ द बिल? एज यू नो वेरी वेल, जब हम किसी भी बिल की मैच्योरिटी डेट फाइंड आउट करते हैं, सो वी टेक द फॉर्मूला ऑफ द मैच्योरिटी डेट, दैट इज एन मैच्योरिटी डेट इक्वल्स टू बिल स्टेट. इट मीन्स जिस डेट को बिल लिखा गया है, बिल स्टेट प्लस ड्यूरेशन ऑफ द बिल प्लस 3 days ऑफ grace, which is not known as the grace period. So what is the due bill state? That is in 12 July. Or kitne mahine ka bill hai? For 1 month. Aur usme aur kitna add karna hai? That is in 3 days of grace. So 12 July to 1 month. That is in July for August. 12 August. Plus 3 days. Agar aap aur add karoge, so usko kya ho jayega? 15th August 2019. As you know very well, the 15th August 2019, chahe wo kisi bhi saal ka 15th August ho, it is known as a public holiday. That's why the due date or maturity date of this bill is 14th August. Okay, so the answer of this question is, the answer will be a 14th August 2019. Okay, because of 15th August is a public holiday. Okay, so let's we take the one more question. The next question, which is related to the
financial statement, okay, and अभी अभी हम लोगों ने आज के भी वीडियोस में ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकालना सीख लिया, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट कैसे बनता है, बैलेंस शीट कैसे बनता है, कल के वीडियोस में हम लोगों ने डिस्कस किया। तो एक छोटा सा क्वेश्चन लेते हैं। द क्वेश्चन इज कैलकुलेट कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। आपको क्या कैलकुलेट करना है? क्वेश्चन नंबर टू इज कैलकुलेट कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड एंड द इंफॉर्मेशन आर इफ ओपनिंग स्टॉक इज 8500, इफ ओपनिंग स्टॉक इज रुपीज 8500, परचेज 30,700, नेक्स्ट इंफॉर्मेशन इज डायरेक्ट वेजेस इज 4000, डायरेक्ट वेजेस 4800, इंटरेस्ट ऑन लोन रुपीज 2800, एंड क्लोजिंग स्टॉक विल बी नोन एज द 9000। सो दीज आर द इंफॉर्मेशन। और आपको क्या फाइंड आउट करना है? यू हैव टू फाइंड आउट द कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। सो व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड? एज यू नो वेरी वेल, द फॉर्मूला ऑफ कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, द कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड इक्वल्स टू ओपनिंग स्टॉक प्लस नेट परचेज प्लस डायरेक्ट एक्सपेंस माइनस क्लोजिंग स्टॉक। सो इन दिस क्वेश्चन द ओपनिंग स्टॉक विल बी 8500, नेट परचेज वैल्यू इज 30,700, एंड डायरेक्ट एक्सपेंसेस, देयर आर टू एक्सपेंसेस आर गिवन इन दिस क्वेश्चन, दैट इज इन डायरेक्ट वेजेस 4800 एंड 2800 इज एन इंटरेस्ट ऑन लोन। एंड यू नो वेरी वेल डायरेक्ट एक्सपेंस, डायरेक्ट वेजेस इज अ डायरेक्ट एक्सपेंस, बट इंटरेस्ट ऑन लोन इज एन इनडायरेक्ट एक्सपेंस। इंटरेस्ट ऑन लोन क्या है? एक तरह का इनडायरेक्ट एक्सपेंस है और इट विल बी शोन इन द पीएल अकाउंट। बट जब भी हम कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड कंसिडर करते हैं, सो डायरेक्ट एक्सपेंस को कंसिडर करते हैं और वो एक्सपेंसेस को कंसिडर करते हैं जिसे हम किस साइड कहां शो करते हैं, दैट इज एन ट्रेडिंग अकाउंट में शो करते हैं। सो द डायरेक्ट एक्सपेंसेस यहां पर सिर्फ हम लोग क्या लेंगे, 4800, इंटरेस्ट ऑन लोन को डायरेक्ट एक्सपेंस के रूप में कंसिडर नहीं किया जाएगा बिकॉज ऑफ इंटरेस्ट ऑन लोन इज नॉट एन डायरेक्ट एक्सपेंस। ओके, सो द ऑन डायरेक्ट एक्सपेंसेस ओनली ऑफ रुपीज 4800। नाउ क्लोजिंग स्टॉक विल बी 9000, सो क्लोजिंग स्टॉक को हम लोग डिडक्ट कर देंगे। सो ओपनिंग स्टॉक इज 8500, 30,700, 4800, सबको ऐड करना होगा तो ऐड कर लेते हैं। 8500, 30,700, 4800, 44,000 minus 9,000. That is in cost of goods sold will be a 35,000. Okay? So kindly please note all these questions in your copy properly, because these questions can confuse in your create a confusion in the examination sometimes. Okay, so now let's we take the last question of today's video. The last question of today's video is question number 3. So please listen carefully. If capital at the end is rupees 40,000, accounting equation ki tarah question hai. If capital एट एंड, यानी साल के एंड की कैपिटल इज 40,000 एंड कैपिटल इंट्रोड्यूस ड्यूरिंग द ईयर, इट मीन्स द एडिशनल कैपिटल, एडिशनल कैपिटल इज रुपीज 30,000 एंड ड्रॉइंग 20,000, ड्रॉइंग कितनी आपकी 20,000 एंड लॉसेस ऑफ द ईयर, लॉस आपको हुआ था ड्यूरिंग द ईयर में, दैट इज इन 60,000। ओके, सो द वैल्यू अमाउंट इज द कैपिटल एट द एंड इज 40,000, एडिशनल कैपिटल इज 30,000,
and drawing is 20,000 and losses is 60,000. Losses 60,000. So you have to calculate the capital at the beginning. यानी कि साल के स्टार्टिंग में आपकी कैपिटल कितनी थी, आपको ये फाइंड आउट करना है. सो हाउ वी विल कैलकुलेट? एज यू नो वेरी वेल, ओपनिंग कैपिटल में जब हम ऐड करते हैं प्रॉफिट या फिर लॉस को करते हैं माइनस, पर यहां पर तो लॉस ही है, सिर्फ लॉस को कंसीडर करते हैं. सो ओपनिंग कैपिटल में माइनस करते हैं लॉस, ऐड करते हैं एडिशनल कैपिटल और माइनस करते हैं ड्रॉइंग. So, हम लोग क्या फाइंड आउट कर लेते हैं, वी फाइंड आउट दी क्लोजिंग कैपिटल. बट इस क्वेश्चन में क्लोजिंग कैपिटल गिवन है, ड्रॉइंग गिवन है, एडिशनल कैपिटल गिवन है, लॉसेस गिवन है, बट क्या गिवन नहीं है, ओपनिंग कैपिटल इज नॉट गिवन. सो द क्लोजिंग कैपिटल, ओपनिंग कैपिटल कैलकुलेट करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, या कैपिटल एट बिगनिंग कैलकुलेट करेंगे, तो ओपनिंग कैपिटल इक्वल्स टू क्लोजिंग कैपिटल प्लस लॉस माइनस एडिशनल कैपिटल प्लस ड्रॉइंग, जस्ट अपोजिट कर देंगे. सो द क्लोजिंग कैपिटल विल बी अ 40,000, लॉसेस इज अ 60,000, एडिशनल कैपिटल इज 30,000, एंड ये आपको सिर्फ याद कराने के लिए था. ओके, एंड ड्रॉइंग विल बी अ 20,000. सो आप 1,20,000 माइनस 30,000, दैट इज अ 90,000. So your opening capital, capital at the beginning is 90,000. So you can recheck this situation by putting all the information in this table. That is an opening capital is 90,000. Okay. And losses is 60,000. Additional capital is 30,000. And drawing will be a 20,000. Okay. So 90,60. ओके 60 में से 20 गया, दैट इज इन 40. सो यू कैन सी दैट आपका इंफॉर्मेशन इज करेक्ट. अगर आप ओपनिंग कैपिटल 90,000 होगी तो आपकी क्लोजिंग कैपिटल कितनी होगी, 40,000. सो आपने दोनों तरफ से चेक कर लिया कि व्हाट इज योर करेक्ट आंसर. ओके.